ગુજરાતના સુરતમાં પ્રથમવાર વોશિંગ એક્સપ્રેસ નામથી લોન્ડ્રી અને ટ્રાય ક્લીનર્સમાં ઓપનિંગ કરવામાં આવ્યું હતું અત્યાર સુધી પૂરા ભારતમાં પંચાવન બ્રાન્ચ ખુલી ચૂકી છે ત્યારે સુરતમાં વેસુ આઈપી વીઆઈપી રોડ પર આવેલ એટલાન્ટ બિઝનેસ હબમાં પણ વોશિંગ એક્સપ્રેસમાં ઓપનિંગ કરવામાં આવ્યું હતું વોશિંગ એક્સપ્રેસ લોન્ડ્રી અને ટ્રાય ક્લીનરનું ભારતના બિહાર એમપી ઝારખંડ પશ્ચિમ બંગાળ અને પંજાબ સહિતના રાજ્યોમાં બ્રાન્ચ છે અને ખૂબ સારી કામગીરી કરી રહ્યા છે લોકોને સારું રિઝલ્ટ મળી રહ્યું છે હવે ગુજરાતમાં પ્રથમ બ્રાન્ચ સુરતમાં ખોલવામાં આવી સુરત બાદ હવે અમદાવાદમાં પણ વોશિંગ એક્સપ્રેસનું ઓપન કરવાનું ટાર્ગેટ રાખવામાં આવ્યું છે તેમ વધુમાં જણાવ્યું હતું બ્યુરો ભાગીરથ સિંહ ન્યૂઝ સેવન ઇન્ડિયા सूरत, सूरत का नंबर वन ड्राई क्लीन वॉशिंग सोल्यूशन मैं सभी आग्रह करता हूँ और निवेदन करता हूँ एक बार वो हमें अपना काम करने का मौका दे फिर हमारा रिजल्ट आपको खुद दोबारा लेके हमारे पास आएगा धन्यवाद जी आपका नाम क्या है और आज ये कौन सी जगह पे क्या प्रोग्राम है मेरा नाम अमित नानूली है हम लोग यहाँ वाशिंग एक्सप्रेस सूरत मेसू में इसका उद्घाटन आज कर रहे हैं ये वाशिंग एक्सप्रेस की पचपनवीं ब्रांच बोल रही है पूरे भारत में इसकी अभी तक एक पचवीं पचपनवीं ब्रांच का हम लोग आज मुहूर्त किए अभी तक ये बिहार एमपी झारखंड और पंजाब सभी ब्रांचों में जाकर के वेस्ट बंगाल सभी जगह इनके काम अच्छे हो रहे हैं ये अदर वाशिंग सॉल्यूशन के हिसाब से हमारी जो कंपनी है वाशिंग एक्सप्रेस अच्छा रिजल्ट देगी अच्छा काम करेगी सूरत के अंदर ऐसा हम लोगों को विश्वास है ये सूरत में पहली ब्रांच है ये गुजरात के लिए पहली ब्रांच है अच्छा, गुजरात, में गुजरात में। की सब जगह का स्टार्टअप इसलिए हम लोगों ने इसको गुजरात में लाने का प्रयास किया है और शायद गुजरात में अच्छा कार्य कर पाएंगे कुछ में स्टार्ट आप हैं। अभी हमारा नेक्स्ट टारगेट अहमदाबाद है जी। जी आपका नाम क्या है मेरा नाम राहुल कालरा है मैं इस कंपनी का वॉशिंग एक्सप्रेस ब्रांड जिसका आज उद्घाटन हो रहा है इसका मैनेजिंग डायरेक्टर अमित जी और शेखर जी ने इस इनिशिएटिव को यहाँ लाने का फैसला किया है जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि गुजरात हमेशा से देश को हो या दुनिया को हो पथ प्रदर्शक रहा है इसलिए हमारा भी सपना था अपने ब्रांड को आठ राज्यों के बाद नौ गुजरात लेकर आए जिसमें इन्होंने हमारी मदद की है और हमें पूरा विश्वास है कि जिस तरह से ग्राहकों का उत्साह हमारे साथ बाकी राज्यों में बना हुआ है उसी तरह से हम गुजरात में भी आगे बढ़ेंगे